नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राजू। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज ये हमारे पास एक फ़िलिप्स का होम थिएटर आया है। ये ठीक है, इसमें फ़ॉल्ट क्या है दिखा दूँ। ये हमारा 5.1 है, ये 5 स्पीकर लगाने का। ठीक है, और इसमें फ़ॉल्ट ये है, इसमें लाइट तो आ रही है। ठीक है, इसमें जो ये लाइट तो आ रही है, ये देखिए। ठीक है, अब इसे हम ऑन भी कर देते हैं। ये ब्लूटूथ मोड पर हो गया। ठीक है, अब इसमें क्या है, ये फ़िलिप्स का है, इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा कैसा भी। ठीक है दोस्तों, इसमें फ़ॉल्ट ये है। अभी मैं आपको इसे कनेक्ट करके भी दिखा देता हूँ। इसमें किसी तरह का कोई साउंड नहीं आ रहा है। अब मैं आपको इसे कनेक्ट करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ब्लूटूथ ऑन कर दिया हमने। ठीक है, ये ब्लूटूथ हमारा ऑन हो गया, स्कैन करने लगा। देखिए, ऊपर कनेक्टिंग का निशान आ गया। हमारी जो लाइट है वो ब्लिंक करना बंद हो गई, यानी ये कनेक्ट हो गया। ठीक है, अब इसमें हम कुछ भी चलाएंगे तो चलेगा नहीं वो। ठीक है, अभी मैं चला कर दिखाता हूँ। देखिए, मैंने गाना भी चला दिया और साउंड भी फुल है यहाँ से भी। ठीक है, गाना हमारा चल रहा है और यहाँ से देखो वॉल्यूम भी 30 है। ठीक है, इसे वॉल्यूम डाउन ये है और फुल भी। इसमें किसी तरह का कोई साउंड नहीं है कुछ भी। और अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। मैं वो खोलने के बाद तब दिखाता हूँ आप। अब हम इसे खोल लेते हैं। पेज हमने खोल लिए हैं, अब इसे ओपन कर लेते हैं। ठीक है, ठीक है, हमने इसे ओपन कर लिया है। अब आपको दिखा देते हैं। पहले सबसे पहले हम इसकी आईसी चेक कर लेते हैं। ये देखिए, आईसी हमारी ठीक है, बेस वाली भी। ये 2 बेस की आईसी हैं इसमें। और ऑडियो की ये भी चेक कर लेते हैं, छोटी वाली। ये देखिए, एक स्पीकर लगा रखा तो ये भी हमारी ठीक है। ठीक है, अब क्या है, हमारी आवाज़ नहीं आ रही। आईसी ठीक होने के बाद भी आवाज़ नहीं आ रही किसी तरह की कोई भी। अब इसमें फ़ॉल्ट क्या है, छोटी आईसी तो हमारी ठीक है। अब डाउट हमारा इस पर जा रहा है। ये जो आईसी है ना, ये है, इस आईसी के अंदर फ़ॉल्ट निकलेगा। जो भी निकलेगा तो इस पर वोल्टेज नहीं जा रही या कोई ना कोई दिक्कत है। अब इसकी वोल्टेज चेक करने के लिए हमें पता करना पड़ेगा कि इसकी वोल्टेज कैसे पता कर लगेंगी। और हमें इसका जो है ना, गूगल पे इसका नंबर डालना पड़ेगा। इसका नंबर है FLB 2358। ठीक है दोस्तों, मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, आपको दिख जाए तो। ये देखिए, ठीक है, FLB 2358। ठीक है, अब इसकी हमें गूगल पर डाटा शीट निकालनी होगी। ठीक है, अब ये गूगल पर हमने डाटा शीट इसकी निकाल ली। निकालने के बाद में क्या है, इसकी 1 2 3 4 यानी लास्ट से जो चौथे नंबर की पिन है, ये हमारी VCC वोल्टेज की पिन है। ठीक है, यहाँ पे फ़ॉल्ट है इसमें। इस पर क्या है कि VCC वोल्टेज नहीं आ रहे हमारे। मैं
पिक्चर को वहीं सेट कर देता हूँ। ये हमने मल्टीमीटर डीसी की रेंज पे सेट कर लिया और हमने डाटा शीट में चेक कर लिया कि वो आईसी कितने वोल्टेज की है हमारी। ठीक है, ये आईसी हमारी 5 से लेकर 9 वोल्ट तक चलेगी। तो हमने इसके वोल्टेज चेक करे, जो हमें वोल्टेज है, पहले हम माइनस लीड को लगा लेते हैं, काली वाली को। हमें जो है यहाँ पर 10 वोल्टेज प्राप्त हो रहे हैं। ठीक है, हमें आईसी की पिन नंबर 4 पे कोई वोल्टेज प्राप्त नहीं हो रहे हैं, ये पिन नंबर 4 पे। तो क्या है कि इसमें आईसी पे पहले हमें वोल्टेज पहुंचाने होंगे। वोल्टेज के लिए देखना पड़ेगा क्या फॉल्ट है। ठीक है, जब यहाँ पे हमारे वोल्टेज आ रहे हैं यहाँ तक रेजिस्टेंस पे, अभी मैंने आपको चेक करा दिया, यहाँ तक वोल्टेज आ रहे हैं हमारे। ये दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखिए हमारे यहाँ तक वोल्टेज आ रहे हैं। बस क्या है कि इधर वोल्टेज नहीं आ रहे, इधर ड्रॉप हो रहे हैं वोल्टेज। ठीक है, तो हमारा अब देखना पड़ेगा ड्रॉप क्यों हो रहे, या आईसी ख़राब है या कोई कंपोनेंट्स ख़राब है। यहाँ पे हमें ये चेक करना होगा। ठीक है, हम इसे सेट को पहले ऑफ़ कर लेते हैं, अब फिर चेक करके तब बताएंगे आपको क्या ख़राब है। ठीक है, हमने सेट को ऑफ़ कर दिया। अब हम इसे चेक कर लेते हैं क्या चीज़ ख़राब है। इसे बजर की रेंज पे सेट कर लेते हैं। ठीक है, अब चेक करते हैं क्या चीज़ ख़राब है। ये देखिए जीनर शॉर्ट दिखा रहा है इसमें, ये जो लगा हुआ ना डायोड, जीनर डायोड, या तो ये कैपेसिटर जो छोटा वाला पीएफ ये ख़राब है या जीनर। अब हम इसे ओपन करके देखते हैं पहले जीनर को। ठीक है, फिर देखते हैं क्या। अब हम इसे पहले डायोड को ओपन करके देखते हैं। ठीक है, हमने जीनर की जो है निकाल दिया है। ये जीनर डायोड है, ये देखिए। ठीक है दोस्तों, ये जीनर डायोड है। अब सेट को हम चेक करते हैं एक बार बजर की रेंज पे सेट करके। अब भी शॉर्टिंग है ना, देखिए शॉर्टिंग हमारी हट गई। ये देखिए कंटिन्यूटी। तो क्या हमारा ये जीनर शॉर्ट है ये वाला, जिसकी वजह से आवाज़ नहीं आ रही और कुछ भी नहीं चल रहा। अब देखते हैं इसे हटा करके क्या हमारी आवाज़ आती है या नहीं आती। अभी मैं इसे सीधा कर देता हूँ। ठीक है, अब मैं इसे बटन ऑन कर देता हूँ। स्पीकर में से हल्की सी आवाज़ आई। ठीक है, अब मैं इसे स्टैंड बाई से रिलीज करता हूँ। आगे से दिखाता हूँ मैं स्टैंड बाई से रिलीज करके। अब हमने इसका ढक्कन पीछे कर लगा दिया पूरी तरह से। अब हम इसे सामने से दिखाते हैं आपको। इसे ऑन कर लेते हैं हम। ये ऑन कर लिया हमने आगे से। अब इसे स्टैंड बाई से रिलीज करते हैं। ठीक है, ये स्टैंड देखिए आवाज़ आ गई इसमें सीटी की, और इसमें ब्लूटूथ कनेक्ट होने की आवाज़ आ गई। हम इसे कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट हो गया हमारा ये। अब इसे हम चालू करके दिखाते हैं।
ये फॉल्ट क्या निकला हमारा, जीनर डायोड ख़राब निकला। ठीक है, कभी ऐसा फॉल्ट आए तो डायरेक्ट आईसी चेंज मत करो, पहले आईसी की वोल्टेज चेक करो, आईसी पे वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं आ रहे। अगर वोल्टेज आ रहे हैं तो फिर आईसी को चेंज करने की सोचो, पहले आईसी पे वोल्टेज आने चाहिए। नहीं आते हैं तो फिर चेक करो क्यों नहीं आ रहे हैं, तब आगे का स्टेप बाय स्टेप करना चाहिए कुछ भी। ठीक है, ये देखिए ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। जय हिंद, जय भारत।